गाइस वेलकम बैक टू आवर ब्लॉग मम्मा लवर बॉय। सेकंड चैनल है मम्मा लवर मित्र। दोनों को सब्सक्राइब लाइक कमेंट शेयर जरूर कर देना। सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लेना। मेरे पहले वीडियो में मोमो चैलेंज किया था। उसके बाद में कचौड़ी पूरी इमरती सैलेड आलू गोभी की सब्ज़ी रायता पीली सब्ज़ी और खीर और पानी है ये ऑब्वियसली। तो खाना शुरू करते हैं 1 2 3। गाइस बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। रिव्यू में डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा तो ट्राई तो गाइस देखो आप देख ही सकते हो पूरी कचौड़ी सब खत्म हो चुका है। सब्जी बची है वो मुझको रोनी है क्योंकि बहुत ही ज़्यादा स्पाइसी है। खीर थोड़ी सी रह गई है रायता भी थोड़ा सा रह गया है क्योंकि मैं रायता कम खाता हूँ। खीर पूरी खत्म कर दूँगा। सैलेड भी खत्म हो चुका है इमरती भी खत्म हो चुकी है। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेयर जरूर कर देना। लाइक तो डेफिनेटली कर ही देना। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाना। चैनल का नाम है मम्मा लवर मिश्रा मम्मा लवर बॉय। दोनों चैनल हैं दोनों को सब्सक्राइब लाइक कमेंट शेयर जरूर कर देना। और आगे की वीडियो में आपको दिखाऊंगा बाद में। ओके हेलो गाइस वेलकम बैक टू माय ब्लॉग। तो उनका गिफ्ट आ गया इसमें ईयरबड्स है। हेलो प्रथम अपना गिफ्ट खोल रहा है। सरप्राइज गिफ्ट। Don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. इसकी ओपनिंग करते हैं। Love, love, love. Strong, we're doing wrong, wrong, wrong. But I'll try to fix it. Love, love, love. I wanna be strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. But I'll change it, change it. Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. Earbuds In this desert, Petron I brand के हैं, look at बहुत ही you अच्छे हैं। with love. Seeing all चलो that मिलते हैं I ब्लॉग के लास्ट में। belong. ओके बाय बाय Can you टेक केयर। stay